एक गांव वाला गर्मी में ठंडे झरने में नहाता है। भूखा होने पर गांव वाला तोते को पकड़कर हिलाता है। तोता एक बर्फी का पेड़ लगाता है और उसे खूब पानी देता है। पोष पेड़ विशाल हो जाता है, उस पर हजारों बर्फियां उगती हैं। तोता बर्फियां गांव वाले के पास लाता है। गांव वाला बर्फी खाकर खुश होता है, लेकिन तोता रोने लगता है। फिर लाइक, सब्सक्राइब नहीं हारबूत कार्य।